गूंगा है, हाँ गूंगा है। ये लड़का सोएगा नहीं। सो जा, जल्दी सो जा। सोता क्यों नहीं है? खाली हर हमेशा ढिशुम ढिशुम करने के फिराक में रहता है। चल नीचे सो जा, बैठो सो जा। सो जा। बाबू को दिखाएं, बाबू को दिखाएंगे तो कॉपीराइट आएगा ना। देखा मेरे बच्चा का, देखा खुशू अपना शकल दिखा दो। हाँ तो हमरो सुला देते हैं। ओके जी ओके, आपकी ही इच्छा। थोड़ा आप, थोड़ा आप में मिल रहा है, थोड़ा उसके पापा में फेस मिल रहा है। हम्म। अरे यार पानी पी लो। नहीं पानी नहीं पियेंगे आज, हम बिना पानी पिए रहेंगे। हम तो देख ही नहीं पाए, आपकी वीडियो देखने देखा था। कौन सी वीडियो प्रीति दीदी, कौन सी वीडियो? दीदी अहूँ है इसलिए। नो नो नो, आपके बेटे को बोल रही हूँ। देख नहीं पाए, अच्छा अच्छा अच्छा, देख नहीं पाए, भाग गया। नहीं सोएगा, आया था सोने के लिए, अपने आप भाग गया। जो वीडियो में आप अपनी, हाँ दिखा रही थी, घर के अंदर तक पानी आ गया था। हाँ हाँ, जो कोलकाता में बादल फटा था ना, वही वाला वीडियो आप देखे थे ना। उसमें मेरा बेटा नहीं था, दोनों बेटी थी। क्या हो गया? ये देखो इसको, देखो ये मेरा बेटा है। देख लिए मेरे बेटे को। चलो चलो, क्या हो गया? बाबा नहीं है, बाबा नहीं दे रहे हैं। अच्छा बाबा देंगे। ऑन है, ओके ऑन रही है। गूंगा बेटा। कुछ पानी पिलाएगा बेटा? पानी पिला, हिचकी आ गई सही में। कुछ काम करेगा, कुछ काम करेगा ना, काम करेगा ना तू? अच्छा हम सैंडविच खरीदते किराया तो बना देंगे घर में, ब्रेड लाएंगे शाम को बना देंगे घर में, इसमें क्या है? पापा है। हाँ पापा, पापा लाए थे ना। अच्छा पापा को दिखा दिखा खाना, ओके।